जो भी लड़का इस फुटबॉल को इस जोड़ी के अंदर डाल पाएगा उसे एक बहुत बड़ा इनाम मिलेगा। यह सुनकर सब लोग यहाँ पर इकट्ठा हो जाती है। सबसे पहले यह आदमी आती है। ये आदमी तो फुटबॉल को नहीं डाल पाती है। फिर एक लड़का आती है। इस लड़का भी फुटबॉल को नहीं डाल पाती है। फिर एक और लड़का आती है। इस लड़का भी फुटबॉल को नहीं डाल पाती है। इस तरीके से बहुत लड़का ट्राई करते हैं, लेकिन कोई भी लड़का इस चैलेंज को पूरा नहीं कर पाती है। तभी लास्ट में एक लड़का आती है और बोलती है, अरे इस फुटबॉल को मैं इस जोड़ी के अंदर डाल दूंगा। क्या ये लड़का सच में इस फुटबॉल को इस जोड़ी के अंदर डाल पाएगा? वह देखने से पहले हमारे वीडियोस को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में जय श्री राम लिख देना। ये लड़का तो सच में फुटबॉल कोई छोरी के अंदर डाल देती है।